मॉर्निंग में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में होम्योपैथिक में एक दवा जिसका नाम स्टिक्टा पल्मोनेरिया मदर टिंचर, इंग्लैंड में पाए जाने वाले एक पेड़ के तने से दवा बनती है। इसका जो मुख्य प्रयोग है, नई सर्दी और सर्दी की प्रथम अवस्था इन्फ्लुएंजा में इस औषधि के प्रयोग से लाभ हो जाता है। गर्दन की अकड़न, गर्दन की वात, दाहिने कंधे के जोड़ों में, जंघा की पेशी में, हाथ की पेशी में ये लाभदायक है। जंघा की गांठ फूलना, गर्म व लाल होकर दर्द होना, पहले सर्दी का लक्षण प्रकटने के बाद वात रोग होना आदि में यह दवा बहुत ही लाभदायक है। इसका मदर टिंचर 20-20 बूंद आधे कप पानी में दिन में 3 बार 21 दिन लेने से ये सब समस्या ठीक होती है। खांसी की ये बहुत अच्छी दवा है।